बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, पाकिस्तान में मौसम की ताज़ा सूरत हाल आज बुध यानी आज से 19/8/2020 से शदीद बारिशें और आंधी कहां कहां बरसेंगी, इसके हवाले से ख़ुसूसी रिपोर्ट आपके लिए लेकर हाज़िर हुए हैं। जो चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल आइकॉन लाजमी दबा लें। महकमा मौसमियात के मुताबिक बुध के रोज़ खैबर पख्तूनख्वा, बलाई, वस्ती पंजाब और आज़ाद कश्मीर और इस्लामाबाद, गिलगित बिल्तिस्तान के अज़ला में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश और इस दौरान चंद मकामात पर मौसलाधार बारिश का भी इम्कान है, जबकि मुल्क के दीगर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। गुज़िश्ता 24 घंटों का जो मौसम मुल्क के बेशतर इलाकों में है गर्म और मरतूब रहा, ताहम बलाई पंजाब, कश्मीर, सिंध और बलाई खैबर पख्तूनख्वा में बारिश हुई। सबसे ज़्यादा बारिश पंजाब जेहलम में 48 मिलीमीटर हुई, इस्लामाबाद सईदापुर में 45 और गोलड़ा में 30, 0 पॉइंट मंगला पर 15 और मंगला में 43, रावलपिंडी शमशाबाद में 40, चकलाला में 13, गुजरांवाला में 28, मंडी बहाउद्दीन में 26 और गुजरात और सियालकोट में 23 और 16 और इसके अलावा कोटली और सिंध के बदीन, मट्ठी और इसमें 3 और 21 इतने मिलीमीटर बारिश हुई। इसके अलावा सईदा शरीफ और तख्त भाई में भी 2 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। आज जो दर्जा हरारत रिकॉर्ड किए गए हैं, ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत सिब्बी में 45 डिग्री सेंटीग्रेड रहा और नुकंडी और दलबदीन में 44 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। नाज़रीन, ये ताज़ा अपडेट थी मौसम के हवाले से। मज़ीद अपडेट्स और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकॉन लाजमी दबा लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम।